नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मुकेश शर्मा। अभी पिछले कुछ दिनों पहले एक पेशेंट आए थे। उन्होंने गर्दन की दर्द की तकलीफ थी और मेरे से उपचार लेके गए, कैरोपैटिक थेरेपी दी थी उनको। दोबारा मेरे से मिले नहीं। अपना मानना होता है कि या तो पेशेंट ठीक हो गया नहीं हुआ। अक्सर ऐसा कई बार हो जाता है कि हमारे पास पेशेंट हम चाहते हैं कि वो 2 से 3 बार आए, लेकिन वो नहीं आ पाते हैं या नहीं आते हैं, तो उसमें तय नहीं हो पाता है कि मरीज को कितना आराम मिला कितना नहीं मिला। इस स्थिति के अंदर अभी 2 दिन से एक पेशेंट आ रहे हैं, वो उपचार ले रहे हैं और उनकी जानकारी से पता लगा कि मेरे को ऐसे ऐसे किसी पेशेंट ने मुलाकात हुई थी। वो आपके बारे में कह रहे थे कि भाई मैं उनके पास डॉक्टर साहब के पास गया और एक थेरेपी ली और एक थेरेपी से ही मुझे आराम मिल गया और अभी तक मैं ठीक हूँ। तो ऐसा अक्सर कई बार होता रहता है और पेशेंट एक बार में ठीक हो जाते हैं, लेकिन वो रिप्लाई नहीं दे पाते। उन्हीं पेशेंट का संयोग से मैंने वीडियो बना रखा था। आज आपके सामने वो वीडियो प्रस्तुत है। अपना रिप्लाई ज़रूर दें और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद। क्या नाम है आपका? गुलाब सिंह। गुलाब सिंह जी, कहाँ रहते हैं? 40 मिनट सुनते हुए 40 मिनट। क्या तकलीफ है आपको? यहाँ से पूरा ये दर्द होता है? दर्द होता है, पूरा नहीं हो रहा है। ऊपर नहीं हो रहा। और कितने दिन हो गए? 2 दिन। 2 दिन हो गए। कोई चोट लगी थी किसी प्रकार की? नहीं लगी। चोट और कुछ नहीं लगी? कोई गिरे? कहीं नहीं गिरे। नहीं। काम करते वो वजन बाटा उठा के ऐसा मारा। गर्दन में कोई दिक्कत किसी प्रकार से? ये गर्दन में भी आ रही है। यूँ गर्दन को ऊपर नीचे करने में कोई परेशानी? ये है ना। और हाथ को ऊपर उठाते हो तो यूँ घुमाने में कोई दिक्कत? घूमता नहीं है ना। मेरे को डर लगता है कोई आदमी कोई किसी से, वो मेरा देवर है नहीं, 2-4 दिनों पहले बोलता मेरे पेट दुखा। पता रहा उसने भी उठा के ट्रैक्टर करा क्या मेरे पेट दुख रहे पता न चल दूँ तो बेटा न कर के वो मिंडल आ गया। मिंडल आ गया 2 दिन में क्या मेरा ज़्यादा दुख रहा है ब्याह, लेकिन ब्याह खत्म हो गया। अभी 2-3 दिन में हुआ, इसीलिए मेरे को डर लग रही। रात को मैंने बोला गाड़ी सीधी रखो और गर्दन को नीचे दबाओ, है ना। और इससे ज्यादा नीचे नहीं जा रही है गर्दन। मैं हाथ नीचे लाऊंगा, आप गर्दन को पीछे लाना और सीधी मैं ऐसे करूँ नीचे ले जाना, है ना। गर्दन पीछे लो, पीछे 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 गर्दन पीछे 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 आगे ले जाओ। लाओ पीछे गर्दन, लाओ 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 लाओ। कोई तो बोलता रात दिया आ गई, कोई कोई तो मैं वो एला जानो गर्दन पीछे रखो, बिल्कुल ढीली रखो। दिल्ली छोड़ दो नहीं। कोई वजन से भी रेस के उठा बेटी लोग से क्या मोटा नहीं करा? कौन लगा और पॉटी के नीचे इस आपको देखिए और धो लो। ठीक है, हाँ इधर से देखें और कान पे इधर से लगो, मोड़ के हाथ के कान को कान पे देखो एक लगा देखो हां कौन लगा